हेलो फ्रेंड, नमस्कार। हमारे पास आज स्टैंडर्ड का 701 का एक मशीन आया है, जिसमें दोस्तों मेन वॉल्यूम की मिसिंग है। इसमें खरखराहट सी आवाज़ आती है और इसमें लो वॉल्यूम की भी प्रॉब्लम है, जो कि इस वॉल्यूम की ओर से निकलता है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ खरखराहट की आवाज़ आती है। तो चलिए दोस्तों, इस मिसिंग वॉल्यूम को आज हम जो है लाइव प्रूफ के साथ रिपेयर करेंगे। इससे पहले दोस्तों, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं दोस्तों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम सबसे पहले इस पैनल को खोलेंगे और इस ट्रांजिस्टर मॉसफेट लगे हुए इसे बाहर निकालने के बाद जो है इस जगह वॉल्यूम मेन वॉल्यूम है दोस्तों, और इसे बाहर निकालने के बाद हम मेन वॉल्यूम को चेंज करके आप सभी को हम लाइव प्रूफ के साथ चेक करके दिखाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसे खोल के बाहर निकाल लेते हैं दोस्तों, और इसके बाद हम चेक करके आप सभी को हम दिखाएंगे। और उसके बाद जो है दोस्तों, हम वॉल्यूम को अब खोलेंगे। इस तरह से जो है इस पैनल को खोल के रखना है, तभी जाके इस कार्ड को जो है हम बाहर निकालेंगे और उसके बाद इस पर वॉल्यूम लगाएंगे। जितने लगे हुए नट है तो सब सारे नट को हमें खोलना है। तो चलिए हम इसे खोल लेते हैं दोस्तों। इधर से इस पैनल को हम निकालेंगे, ये सेकंड नंबर का। इस पैनल को निकालने के बाद वॉल्यूम को हम दोबारा लगाएंगे। तो इस पैनल को जो है हम निकाल चुके हैं और आप देख सकते हैं ये मेन वॉल्यूम जो है यही ख़राब है, और इसका नंबर जो है हम देखने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों वॉल्यूम को जो है हम खोल चुके हैं और इसका नंबर आप देख सकते हैं, जो है 10K का वॉल्यूम लगा हुआ था, और इसकी जगह हम जो है दोस्तों 10K का ही वॉल्यूम लगाने वाले हैं, जो हमारे पास सेम वही नंबर वही कंपनी का है मौजूद। तो चलिए हम इसे लगा के टेस्ट करके आप सभी को हम दिखाएंगे। तो दोस्तों हम 10K का ही वॉल्यूम इस्तेमाल करने वाले हैं। फिर से दोबारा देख लीजिए आप सब, यहाँ 10K का वॉल्यूम है और इसी में हम लगाने चाहते हैं। सॉल्व कर लेना है हमें। अब इसका जो नोब है दोस्तों ये बड़ा है थोड़ा सा, तो थोड़ा सा हम इसे कट कर देंगे। कितना सा हम कट कर देंगे। अब आइए हम इसे दोबारा से इसे सेट कर लेते हैं। जो देखना चाहते हैं दोस्तों तो चैनल पर जाके ऑल वीडियो पर सेट करें और जाके इलेक्ट्रॉनिक से जुड़ी हर वीडियो आप देख सकते हैं। जैसे फैन बनाने की वीडियो है, और एलईडी बल्ब बनाने की वीडियो है, और मशीन से रिलेटेड हर वीडियो है दोस्तों, और मिक्सर बनाने का भी वीडियो है दोस्तों। तो ऐसे रिलेटेड वीडियो देखना अगर पसंद करते हैं आप तो चैनल पर जाएं और ऑल सेलेक्ट करें और सारे वीडियो को आप देख सकते हैं। तो इस तरह से जो है दोस्तों हम इसे सेट कर लेंगे, और सेट करने के बाद फिर से हम दोबारा लाइन दे करके आप सभी को हम दिखाएंगे। तो ये सेट हो चुका है, और अब जो है इसे हम इस पे जितने नट लगे हुए थे इस सेट पर नट लगा लेते हैं। उसके बाद हम चेक करके देखते हैं। तो दोस्तों मशीन को जो है हम अच्छी तरीके से हम वॉल्यूम को रिमूव करने के साथ साथ अच्छी तरह से हम इस वॉल्यूम को चेंज कर चुके हैं, और ये वॉल्यूम जो है दोस्तों लूप बढ़ाने के बाद जो खरखराहट सी थी उसे अब जो है दोस्तों नया वॉल्यूम लगाने के बाद ये क्लीन हो चुका है। तो चलिए दोस्तों हम जो है इस मशीन पर लाइन देंगे, और लाइन देने के बाद फिर से हम दोबारा इसे चेक करके आप सभी को हम दिखाएंगे। तो दोस्तों ऐसे ही नई नई वीडियो आप हमारे चैनल पर रोज़ देख सकते हैं दोस्तों। तो चलिए सबसे पहले हम इस मशीन को हम ऑन कर लेते हैं, और मशीन जो है ऑन हो चुका है। अब जो है दोस्तों हम यहाँ मोबाइल को भी कनेक्ट कर चुके हैं, और हिंदी सॉन्ग
हम सेलेक्ट कर चुके हैं। अब आइए हम वॉल्यूम को लगा के देखते हैं। तो देख सकते हैं अब इस वॉल्यूम पर जो खरखराहट सी आवाज़ आ रही थी अब ये बंद हो चुका है दोस्तों। तो हमारे चैनल पर आप जाके विजिट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल पर सेट कर लीजिएगा और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसे नए वीडियो लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।